वोल्केनो पिज्जा का नाम सुने हो? नाम तो ऐसा रखे हैं जैसे ज्वालामुखी के अंदर सेक के लाएंगे। तो मैंने भी सोचा चलो ट्राई कर लेते हैं, लगे हाथ 30 के सेलिब्रेशन भी हो जाएगा। पिज्जा आते ही एक बात तो समझ आ गई कि भैया इसमें चीज तो लबालब भरा हुआ है, तो फट से दावना शुरू कर दिए। मगर चीज इतना था कि पूरा मुंह लेवरा दिया। लेकिन खाने टाइम सब चलता है। फिर लगे हाथ पास्ता ही मंगा लिए। लग रहा है जैसे लार टपक रहा, लेकिन ये चीज है भाई, सारा पैसा इसी का तो ले रहा है। वैसे पार्टी तो कंट्री में होने का बात हुआ था, लेकिन ये बेशरम लोग खा के मुकर गई। आज के बाद लड़की पे कभी भरोसा नहीं करेंगे।